तो दोस्तों आज काम का तीसरा दिन है और जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक्सकेवेटेड पिट का ड्रेसिंग करने के बाद, सरफेस ड्रेसिंग करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से जहाँ जहाँ भी हमारी फुटिंग आने वाली है उस हर एक फुटिंग के नीचे यहाँ पे इस तरीके का रबल सोलिंग वर्क हमको करना होता है, क्योंकि ये ब्लैक कॉटन सॉइल है और ब्लैक कॉटन सॉइल में यहाँ पे इस तरीके के रबल सोलिंग वर्क को किया जाता है हर एक फुटिंग के नीचे। और उस रबल सोलिंग वर्क के ऊपर यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक एग्रीगेट्स का एक लेयर भी वहाँ पे स्प्रे